दोस्तों, खुराना डेयरी फार्म पे आपका स्वागत है। आज की जो वीडियो कवर कर रहे हैं ये छिंदा डेयरी फार्म से काफ़ी संख्या में गायें और भैंसें तो उपलब्ध रहती हैं। पहले गायें भी दिखाई हैं और भैंसें भी हैं। आगे की डिटेल है वो इन्हीं से लेते हैं। जिन भाइयों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार सर। आज की वीडियो में कितने पशुधन दिखा रही हो? आज की वीडियो में सर 3 पशु दिखाएंगे, एक भैंस और 2 गायें। बिल्कुल ताजा ब्याह और जेन्युइन प्राइस, बिल्कुल वाजिब से वाजिब दाम। ठीक है, देख सकते हैं। वैसे पशुधन तो काफ़ी जैसे पहले ही दिखाया, गायें भी आज के समय में 15 गायें होंगी और 10-15 भैंसें भी हैं। बिल्कुल सर। हर समय पशुधन रहते हैं एक ही जगह पे। मेरे हिसाब से आज के समय में इन्हीं के पास पशुधन ज़्यादा होंगे। मैं कहूँ मेरे पास पहले अपने पास होते थे 30-35, पर आज के समय में नहीं है, कम। भाई को 2-3 गाड़ी का माल चाहिए तो अपने से हो जाएगा सर। ठीक है, चलो कोई नहीं, एक एक करके डिटेल भी लेंगे। और यहाँ का एड्रेस बता दो जी। एड्रेस है गांव 47, तहसील कानपुर, डिस्ट्रिक्ट श्रीगंगा, स्टेट राजस्थान। ठीक है जी। कोई काफ़ी भाई कल भी कह रहे थे कि पुरानी, क्योंकि वीडियो काफ़ी दिन आती नहीं है तो पुरानी वीडियो देख लेते थे। और टाइम डेट बता दो सर। गूगल डेट एंड टाइम प्लीज। देख सकते हैं आप 6:41 का टाइम है और 12 मार्च को ये वीडियो सुबह सुबह कवर कर रहे हैं। आपके साथ 9-10 बजे जैसे लगाते ही अपने 10 बजे आ जाएगी। बाकी मैं थोड़ा जल्दी में भी हूँ क्योंकि मैंने आप जाके घर पे वीडियो फिर सर मिल्किंग आप बना के दे देना तो वो साथ में ऐड कर देंगे जरूर, क्योंकि वीडियो जल्दी जल्दी बना लेंगे, क्योंकि मैंने भी घर जाके पशु दुआने हैं किसी को। ठीक है। पहले नंबर पे देख सकते हैं जर्सी है। काफ़ी पंजाब के भाइयों के फ़ोन कॉल आते हैं, जर्सी जर्सी। देख सकते हैं आज जर्सी नस्ल की है, बहुत ही बढ़िया ब्रीड वाली गाय है। क्या डिटेल है जी? ये सर दूसरे ब्यांत में ब्याई है, बिल्कुल ताजा ब्याई है। ठीक है जी। सुबह आपके सामने चेक कर सकते हो। आज कितना दूध है जी? आज मौके पर सर 18 लीटर को भी भाई अपना 2 टाइम 3 टाइम चाहे कंडे पे लगा लेना। देख सकते हैं कच्ची ब्याई है, बिल्कुल कच्चा सुंड भी दिख रहा है। और दूध की बात करें तो सर 22-23 लीटर आसानी से दूध देगी ये। पीछे भी बछड़ी है, बिल्कुल बढ़िया सेवा पे तो 25 से भी प्लस दे सकती है। देख सकते हैं। लेकिन नॉर्मल 22-23 लीटर दूध दे देगी। ब्रीड वाली है, ब्रीड वाली गाय दूध दे देती है। रेट कितना है जी इसका? ये सर वाजिब सही दाम है, 55,000 रुपये में घर पहुंच करवा देंगे। देख सकते हैं वैसे शांत स्वभाव की है। ये देख सकते हैं जैसे बिना रस्सी लगाए जैसे मर्जी दूध निकाल लेना, बिल्कुल शांत स्वभाव की। दूसरे नंबर पे सुखविंदर जी जो गाय दिखा रहे हो, क्या डिटेल है? ये भी सर दूसरे ब्याज में ब्याई है। देख सकते हैं बिल्कुल दोनों ठंडी शांत स्वभाव की दोनों ये गायें भी। देख सकते हैं एक सी लग रही हैं बिल्कुल। और रेट कितना क्या, दूध कितना क्या, देख सकते हैं दोनों के स्वभाव। रेट तो सर इसका भी वाजिब सही है। दोनों शांत से शांत स्वभाव के, बिल्कुल शांत स्वभाव की है दोनों सर। देख सकते हैं। दोनों को स्वभाव चेक करो पहले आप। देख लिए दोनों गायें पूरी हैं, बढ़िया वाली गायें हैं। दोनों तरफ बैठ के दूध निकलवा देंगे सर। दोनों गायें देख सकते हैं साफ सुथरी है, एक सी लग रही है। वो थोड़ी क्रॉस में है, ये जर्सी में है, देख सकते हैं सर। और इसके कितना दूध है जी? इसके तो सर दूध आज मौके पर कोई भाई 16 से 17 लीटर दूध नाप सकता है। 16-17 लीटर निकाल दो। बिल्कुल तैयारी का है। देख सकते हैं अडर थन की पूरी साफ सुथरी है। 16 लीटर दूध है जो निकाल दूध तो ये भी सर 20 से प्लस ही देगी। चलो लेकिन जी, कोई भाई 20 मान के ले अपना, कोई बात नहीं जी। 16 लीटर भी कम नहीं है इन गायों का, क्योंकि इसके पीछे बछड़ा है सर। ठीक है, 16 लीटर पे ही खरीद लेना भाई, अपने ज़्यादा बात नहीं कहेंगे। 16 लीटर भी इन गायों का कम नहीं है, क्योंकि ये क्रॉस में है साहिवाल और जर्सी का, वो प्योर जर्सी में है। और रेट कितना वाजिब से वाजिब बता दो। वाजिब सही दाम बताएंगे सर, 40,000 रुपए में घर पहुंच करवा देंगे इसको। देख सकते हैं भैंसों जैसा शरीर है। जो भाई क्रॉस की पसंद करते हैं उनके लिए ये है, और जो ब्रीड में पसंद करते हैं उनके लिए जर्सी है। दोनों वजन दोनों का बहुत है सर, हाइट लंबाई दोनों की बहुत अच्छी है। हाँ, जर्सी की इससे थोड़ी ज्यादा हाइट है, इसकी भी हाइट पूरी है। ये नहीं है भैंसों जैसी गाय, वजनदार है सर, भैंसों जैसी गाय है, देख सकते हैं। और रेट है जो दोनों गायों का वाजिब से वाजिब है। कोई मारने चलने वाला इनमें स्वभाव नहीं है सर, बिल्कुल ठंडी है दोनों। बाकी थोड़ा मैं जल्दी में, आप इनकी दवाई भी जरूर बना के देना और साथ में ऐड कर देंगे। बिल्कुल सर, देख सकते हैं दवाई भी दिखा देंगे। पूरी शानदार गायें हैं दोनों की दोनों। रेट देख सकते हैं, दोनों बहनें लग रही हैं। कोई भाई इकट्ठा जोड़ा भी खरीद सकता है, क्योंकि गायें इस तरह की जो भाई गायों का इच्छुक है, बिल्कुल वाजिब से वाजिब रेट है। और दोनों देख सकते हैं बिल्कुल शांत से शांत स्वभाव की है। दोनों एक जैसी बहनी लग रही हैं सर दोनों। हाँ, देख सकते हैं दोनों गायें इकट्ठी भी दिखा दी हैं। बाकी रेट है जो एक का 55,000 और एक का 40,000। बिल्कुल, इसका 40। तीसरे नंबर पे सुखविंदर जी जो भैंस दिखा रहे हैं, देख सकते हैं अडर की क्वालिटी भैंस की। क्या डिटेल है जी? ये सर दूसरे ब्यांत में ब्याई है। ठीक है जी। पीछे मेल काफ कटड़ा है। पीछे मेल काफ कटड़ा है, देख बिल्कुल सकते हैं। सर। अडर थन की पूरी साफ सुथरी है। पहले अडर आपको अच्छी तरह से कवर करके दिखा दिया है, और ताजी ब्याई हुई है बिल्कुल। ब्यांत कौन सा है इसका? सेकंड टाइमर ब्याई है सर। सेकंड टाइमर जोटी है, देख सकते हैं। सींग सांग की भी अच्छी है, और रेट भी जो जेन्युइन से जेन्युइन, बिल्कुल ताजा ही ब्याई सर, आज तीसरा रोज ही है इसको।
देख सकते और हैं खीस कच्चा, से खाली की हुई है, खीस से खाली करते इसका 11-12 लीटर खीस चालू हुई है। देख सकते हैं बिल्कुल कच्चा बच्चा आपके सामने दिख रहा है। पूरी शानदार है जोटी भी, और रेट भी बिल्कुल जेन्युइन से जेन्युइन बताया, जैसे पहले ही मैंने पूछा आते रेट। अब रेट बता दो इसका, और दूध कितना दे देगी? दूध तो सर 15 लीटर से प्लस प्लस दे देगी। ठीक है, देख सकते हैं थोड़ी बिल्कुल ब्यात में सर। जरूर है जोटी, तैयार करनी पड़ेगी, पर अच्छी तैयारी पे आएगी जोटी। ये 2-4 दिन इनके पास ही कोई भाई आएगा तो और भी आज से 21 बन के आएगी। देख सकते हैं बनने वाली चीज़ है, पूरी बरीकी वाली। और दूध आज और कितना है? दूध आज तो 11 से प्लस प्लस ही है। ठीक है, कच्ची ब्याई की। बिल्कुल 12 ही होगा, लेकिन कोई भाई 11 मान के ले, खीस से खाली की है अभी तो। ठीक है, देख सकते हैं जवान और जोटी है। 15 से प्लस दूध दे देगी सर, इतनी अपनी गारंटी रहेगी। और रेट कितना का जी? रेट तो सर वाजिब सही बताएंगे, 88,000 रुपये में घर पहुंच करवा देंगे। देख सकते हैं अडर उडर की अच्छी तरह से पूरी साफ है, और रेट भी बिल्कुल जेन्युइन से जेन्युइन है। आज के समय में देख सकते हैं लाख से भैंस शुरू होती है, पर इनके रेट वाजिब ही है सभी पशुधन। ये गायों की वीडियो चुवाई की वीडियो डालेंगे, वो भी साथ में लगा देंगे।